ड्राई खांसी से परेशान हो? ये 3 सिंपल नेचुरल रेमेडीज ट्राई करो। एक कप गर्म दूध में हल्दी डालो, रात को सोने से पहले लो, गला सुखाएगा। 2 हनी और तुलसी के 3 से 4 पत्ते चबा लो, नेचुरल एंटीबायोटिक जैसा काम करता है। 3 गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के गार्गल करो, थ्रोट इरिटेशन कम होगी। ये रेमेडीज डेली फॉलो करो 3 दिन तक, खांसी में फर्क जरूर पड़ेगा। और हाँ, ज्यादा खांसी हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं।